ये देखो मेरा चिंकी मिंकी का आवाज़ सुनो, कैसे मेरा चिंकी मिंकी दोस्तों बोल रहा है। मेरा आवाज़ सुनो चिंकी मिंकी के। चिंकी मिंकी का कोई काम नहीं है, पूरा दिन बस इधर से इधर करना है, एक दूसरे के खिलाते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं बस। सुनो इसका आवाज़ कैसा लग रहा है, आप लोग बताइएगा। इसका आवाज़ सुनो। चिंकी चिंकी आजा, चिंकी बोल। देखो अब मैंने बोला ना, आवाज़ बंद कर लिया अपना। जब ना बोलूँगी तो इतना हंगामा करता है, इतना शोर मचाता है, पूछिए मत ना। बहुत आवाज़ लगाता है, बहुत चिल्लाता है, सोने नहीं देता सुबह सुबह के टाइम में। सुबह ही उठ के टैं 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 टैं